हेलो एवरीवन, मैं दीपक आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे दोस्तों। तो आज फिर से मैं लेके आया हूं आपके लिए एक बहुत ही दमदार एप्लीकेशन दोस्तों। तो ये एप्लीकेशन है, आप देखिए, ये एक वॉलपेपर वीडियो एडिटर और रिंगटोन वाली एप्लीकेशन है दोस्तों। तो ये देखिए, इस पर मैंने क्लिक किया तो ये ओपन हो रहा है दोस्तों। ओपन होते ही दोस्तों ये देखिए उसका पहले इंटरफेस आया है। यहाँ पे देखिए ऊपर लॉगिन भी कर सकते हैं आप, रिमूव एड्स है, वॉलपेपर, वीडियो वॉलपेपर, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, गेम, प्रीमियम सब है दोस्तों। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। इसके बाद जैसे हम जाएंगे तो वहाँ पे वॉलपेपर वाले ऑप्शन पे हैं दोस्तों। तो वॉलपेपर में फीचर वॉलपेपर है, उसके बाद कैटेगरीज है दोस्तों, उसके बाद प्रीमियम है। प्रीमियम में आपको बता दूं दोस्तों कि इसके लिए कुछ ना कुछ चार्ज लगेगा। जैसे यहाँ मैंने ओपन किया तो यहाँ से आप देख सकते हैं, ऊपर देखिए चार्जेस दिए हैं दोस्तों। तो ये है। और इसके बाद हम बैक करेंगे तो कैटेगरीज में जाएंगे। कैटेगरीज में जाने के बाद दोस्तों कि ये देख लीजिए बहुत सारे वॉलपेपर्स आ गए। जैसे ये थॉर का है, तो यहाँ पे देखिए थॉर से रिलेटेड बहुत सारे एप्लीकेशन आ गए। तो यहाँ से आप सेव कर सकते हैं दोस्तों, फेवरेट में सेव कर सकते हैं, सब है दोस्तों। यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं और यहाँ से आप एडिट वगैरह भी कर सकते हैं। एप्लीकेशन यहाँ से एडिट कर सकते हैं दोस्तों। हर एक चीज़ मतलब इस एप्लीकेशन में आप कर सकते हैं। जैसे आपको वॉलपेपर सेव करना है तो वहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से फिर उसमें इमोजीज वगैरह भी ऐड कर सकते हैं दोस्तों। तो ऐसा है। इसके बाद जैसे जाऊँगा मैं बैक, आप सबको दिख जाएगा। यहाँ से देखिए, यहाँ पे भी प्रीव्यू का ऑप्शन दिया है दोस्तों, वॉलपेपर का भी ऑप्शन दिया है सेट करने का। तो जैसे हम बैक जाएंगे दोस्तों तो आपको दिखाता हूँ मैं अभी थोड़ा। ये देख लीजिए, आप सब पहले देख लीजिए कितने सारे वॉलपेपर अवेलेबल है दोस्तों। उसके बाद जैसे मैं फीचर्स में जाऊंगा तो फीचर्स में देखिए बहुत ही अलग अलग कैटेगरी के वॉलपेपर्स है जो बहुत ही यूनिक लग रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे आप, मैं थोड़ा क्लोज जा रहा हूँ, यहाँ पे आपको दिखा दे रहा हूँ दोस्तों। ये देखिए, ये एक क्रिएटेड एप्लीकेशन टाइप है दोस्तों। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे अच्छे वॉलपेपर्स हैं। तो वो होने के बाद दोस्तों अभी हम चलेंगे वीडियो वॉलपेपर में। वीडियो वॉलपेपर में भी देखिए बहुत से अच्छे अच्छे वीडियो से रिलेटेड वॉलपेपर है दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे है। तो यहाँ पे आप अनलॉक करने के लिए 10 क्रेडिट यूज़ कर सकते हैं। वॉच वीडियो, तो मैंने वॉच वीडियो पे क्लिक किया दोस्तों। तो यहाँ पे ये एड्स आता है। जैसे ये एड्स ख़त्म होगा दोस्तों, उसके बाद वो वॉलपेपर आपको लिए आप उसे डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। ये देखिए, ये एड्स हो गया कंप्लीट। यहाँ से बाद अभी मैं बैक करता हूँ, एक सेकेंड। हाँ, ये देखिए, ये लाइव वीडियो वॉलपेपर टाइप है, जैसे लाइव वॉलपेपर रहता है दोस्तों। तो ऐसा है। तो वहाँ आप अलाउ करके ये कर सकते हैं, वॉलपेपर वीडियो सेव कर सकते हैं दोस्तों। तो ये डाउनलोड होने लगा। तो ये बस आपको दिखाने के लिए मैंने डाउनलोड्स किया था। तो इसके आगे भी आप देख सकते हैं। तो अभी देखिए, एक सेकेंड दीजिए, हो जाने दीजिए, हो जाने दीजिए, एक सेकेंड, बस एक सेकेंड, नेट का प्रॉब्लम है दोस्तों। हाँ, बस अभी हो गया। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ दोस्तों। यहाँ से ओपन हो रहा है। तो यहाँ से आप डायरेक्टली, ऊपर है सेट वॉलपेपर का ऑप्शन, वहाँ से हम डायरेक्ट वॉलपेपर सेट कर सकते हैं दोस्तों। अभी जैसे मैं बैक गया, बैक जाता हूँ और आपको और अदर ऑप्शन भी दिखाता हूँ दोस्तों। ये तो हो गया। ये देखिए, इसमें भी आपको बहुत सारे वीडियो वॉलपेपर मिल जाएंगे कि जो कि बहुत ही अच्छे दिखते हैं दोस्तों। तो आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद हम रिंगटोन्स में जाएंगे दोस्तों। रिंगटोन्स में जाने के बाद ये देखिए बहुत सारे म्यूज़िक के रिंगटोन्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो ये नहीं है कि आपके लिए उसको अलग से डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ बहुत सारे रिंगटोन के एप्लीकेशन यहाँ मैंने प्ले किया है। तो साउंड की वजह से आवाज़ नहीं आएगा। प्ले करने के बाद शेयर कर सकते हैं दोस्तों, डाउनलोड भी कर सकते हैं। हर एक चीज़ इसमें दिया है दोस्तों। तो ये इस एप्लीकेशन का, यहाँ से भी आप देख सकते हैं जितना ऑप्शन दिखा रहे हैं, नोटिफिकेशन, डाउनलोड, शेयर का, वो सब कर सकते हैं दोस्तों। वहाँ से बाद आप देख सकते हैं कि बहुत सारे रिंगटोन से, यहाँ पे कैटेगरीज भी दिया है दोस्तों। कैटेगरीज के बाद जितने भी बॉलीवुड के, हॉलीवुड के हैं, जितने भी पॉप सॉन्ग है, सब आ जाएंगे उसमें दोस्तों। यहाँ नीचे भी देख लीजिए, पूरा दिखाया मैंने, जितने एप्लीकेशन हो गए वो सब दिखाया दोस्तों। तो यहाँ से आप देख लीजिए। उसके बाद नीचे जाएंगे नोटिफिकेशन में, तो यहाँ सबका नोटिफिकेशन आपको शो कर देगा। उसके बाद नीचे लॉगिन करने के बाद लॉगिन कर सकते हो। उसके बाद गेम्स में जाएंगे तो यहाँ बहुत सारे गेम्स के ऑप्शन है दोस्तों। तो आप देख लीजिए। और मैं आपको ये बात बता देना चाहता हूँ दोस्तों, प्ले स्टोर पे या ऐप इजीली अवेलेबल है दोस्तों। तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को। वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। थैंक्स फॉर